पुदीने का जो तीसरा फायदा है वो है कास श्वास हिक्का में। कास यानी खांसी आना, बहुत ज्यादा बलगम बनना, तो ये कफ निस्सारक है। उस विकृत कफ को शरीर से बाहर निकालने के लिए आपको मदद करेगा। श्वास विकार यानी बहुत ज्यादा ब्रीदिंग प्रॉब्लम होना, सांस फूलना, ब्रेथलेसनेस फील होना, तो इसको भी ये बहुत अच्छे से कम करेगा। या हिक्का यानी अगर आपको हिचकी बहुत ज्यादा आती है तो भी ये फायदेमंद है। इसका सेवन कैसे करें? तो पुदीने के पत्ते को पीस के इसका रस निचोड़ के अपने 5 से 10 ml ये रस लेना है और इसमें 1 चम्मच आपने शहद मिलाना है। अच्छे से इसको मिक्स करके आपने थोड़ा थोड़ा इसको चाटना है। जो लोग शहद नहीं खाते वो पुदीने के रस में थोड़ा सा गर्म पानी मिला के इसे लेते हैं तो भी उनकी ये समस्याएं कम हो जाती है।